हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में आया है, मैंने वर्धमान में तेल खाली किया था। अब वहाँ से तेल खाली करके फिर मैं अभी दुर्गापुर आ गया हूँ, बंगाल में ही। अब यहाँ से सरिया लोड कर रहे हैं, फिर उसके बाद लेके जाएंगे हम गोरखपुर। तो अभी हम फैक्ट्री में आ चुके हैं। सुबह में आ गया था और बाकी के दिन में खड़ा रहा तो माल तैयार वगैरह हो रहा था। अब जो है मेरी गाड़ी लोड होने जा रही है। तो फाइनली दोस्तों, गाड़ी मेरी हो चुकी है लोड और रस्सा तिरपाल भी करेंगे। अंधेरा हो चुका है, शाम का टाइम, और ये हो चुका है अपनी गाड़ी में सरिया लोड। और अब हम इसको कसेंगे और ऐसे और भी 5 हैं, 5 को कसना है। तो हम कसते हैं। तो दोस्तों, रस्सा तिरपाल हो गया कंप्लीट और कागज भी मिल गए हैं। अभी गार्ड के पास जमा है कागज। बोल देते कि जब रस्सा तिरपाल आपका कंप्लीट हो जाए तब एंट्री करके तब आउट करेंगे। तो अब हम जा रहे हैं कागज लेने। और ये हमारी गाड़ी में कंप्लीट हो चुकी है। अभी सेंसर शीशे इसे साफ करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग निकलते हैं सीधे। तो दोस्तों, कागज हमारे गाड़ी पे मिल चुके हैं, ये रहे। और हम वहाँ फैक्ट्री से निकल आए हैं और टाइम भी हो गया, नौकरी भी खुल गई। अब हम जा रहे हैं। एक तो यहाँ पे इतना रात में सन्नाटा है, इतना पूरा जंगल ही जंगल है। 4 किलोमीटर इधर कुछ नहीं है, 4 किलोमीटर उधर कुछ नहीं है। बस फैक्ट्री में एक कैंटीन थी जरा सी, तो उसमें दोपहर में चावल खाए थे हम लोगों ने और आलू चने की सब्जी थी। बाकी और कुछ भी नहीं था, बस चाय अकेली पीते हैं। बंगाल बॉर्डर। और अभी मैंने अपनी गाड़ी की पक्की लोकेशन ले ली है, क्योंकि आईटीओ के हिसाब से हमारी गाड़ी में या बंगाल में एक्शन ओवर है, इसलिए हमने एंट्री ले ली। और अब हम ये बॉर्डर पार कर रहे हैं सामने। और पार ये बैरिकेड लगे हैं, ये बंगाल के हैं, तो इसको पार करते हैं तो हम झारखंड पहुंच जाएंगे। ये हमने पार कर लिया है और बस नहर का पुल है, इसे क्रॉस करेंगे तो बस झारखंड पहुंच जाएंगे। बॉर्डर पार कर लिया है। फिलहाल अभी हम चलते हैं, हमारी एक गाड़ी और आगे चल रही है, वो मिलेगी। 2 पीछे आ रही हैं, अपने दोस्त हैं जानने वाले, तो उनसे भी अभी मिलते हैं। आगे टोल टैक्स पड़ेगा, वहाँ पर अभी हम गाड़ी खड़ी करेंगे, टायर वायर चेक करेंगे और जब तक वो लोग भी आ जाएंगे उसके बाद फिर चलते हैं। हेलो दोस्तों, तो अभी हम पहुँच चुके हैं चौपारण। और चौपारण में घाट उतरते में एकदम मेरा टायर जो है बहुत तेज से आवाज़ आई है। अब बाकी देखते हैं, अभी पंचर है या टायर फट गया है। अभी संसा अपने जैक लगा रहे हैं। अब देखते हैं क्या दिक्कत आई है टायर में। टायर गर्म भी तो बहुत तेज है, गर्म भी तो बहुत तेज है। क्या बता रहे हैं? ऐसे नहीं लग पाएगा, पूरा टायर बैठ गया ना नीचे। एक काम करो, वो दुकान वाले से जैक ले आओ। ये सामने घाट है, पूरा घाट उतर लिया था बस। वो जो सामने एचपी का पंप है उसके बगल में ही जस्ट होटल है,
तो सोचे थे कि वहीं पहुंचेंगे, खाना पीना खाएंगे, नहाएंगे, उसके बाद निकलेंगे, लेकिन उससे पहले ये हाल हो गया टायर का। टायर हमने बनवा लिया और अब हम जा रहे हैं, ये सामने ही अपना होटल है, मुस्लिम होटल है, वहाँ पे नहाएंगे। हालत भी बहुत गंदी हो रही है और खाना पीना भी खाते हैं, फिर उसके बाद निकलते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो आ गया अपना ये होटल, अब यहाँ हम रुकेंगे और खाना पीना खाएंगे, उसके बाद कर निकलेंगे। अभी हम निकल आए वहाँ से, खाना भी खा लिया, नहा भी लिया और टायर पंचर की वजह से कपड़े भी पहले ही से गंदे थे और भी ज़्यादा गंदे हो गए थे। टायर वगैरह भी कंप्लीट करवा लिया है और अल्लाह का शुक्र ये है कि घाट उतर रहे थे नीचे ढलान से, तो बीच में नहीं कुछ हुआ, जो भी हुआ उतर के हुआ, नहीं तो गाड़ी कंट्रोल नहीं होती तो मानना मुश्किल पड़ जाता। आगे वाला टायर पंचर की हवा बिल्कुल ही निकल गई, तो ये है कि फिलहाल भी आराम से अच्छे से नीचे आगे टायर बनवा दिया है और जा रहे हैं। अब हम आ चुके हैं उस जगह जहाँ पर हमें माल लेके आना था और जहाँ का एड्रेस मिला था। तो अभी हमें एड्रेस मिला था ये कोड़ी राम, गोरखपुर से 36 किलोमीटर पहले। तो हम वहाँ पर आके खड़े हो गए थे सुबह 6 बजे। माल वाले से बात किया था तो वो बोल रहा था कि वहीं पर आप खड़े हो जाओ बाईपास पर, 2 बजे के टाइम हम आपको बुलाएंगे, फिर कांटा वगैरह कराते हैं। बोल रहे थे कि जिस मार्केट में खाली होगी ना अंदर, तो वहाँ पर नवरात्रि की वजह से जुलूस वगैरह निकलेगा, इसलिए वहीं पर हमें खड़ा करवा दिया। तो अभी हम खड़े हैं, ये सेंसा हमारे आटा गूंद रहे हैं और ये हमारा चिकन बन रहा है, बस रेडी होने वाला है। उसके बाद रोटियां बनेंगी, खाते हैं हम लोग। गैस की वजह से पूरी केबिन में गर्माहट हो गई है बहुत तेज। और अब ये सेंसा हमारे रोटी बनाने लगे हैं, देखिए क्या मस्त गोल रोटियां बन रही हैं। तो खाना हमारा हो गया है रेडी और अभी हम लोग खाएंगे। माल वाले का भी अभी फोन आया था, बोल रहे कि 10 मिनट में आ रहे हैं, जब तक हम लोग खाना खा लेंगे, उसके बाद जाते हैं गाड़ी खाली करने के लिए।